माशाल्लाह माशाल्लाह, अब तो पाकिस्तानी भी कुवैत आने लगे हैं। और क्या बात है, अब तो जनाब मोहतरम यहाँ पर खूब कमाई करने लगे हैं। पाकिस्तानी आके दिनार कमा रहे हैं माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद आपका हमारे यूट्यूब चैनल सब न्यूज़ में। दोस्तों और प्यारे भाइयों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कुवैत के अंदर सबसे अच्छा काम कौन सा है और सबसे डिमांड वाला काम कौन सा है, जिसकी ज़्यादा डिमांड है कुवैत के अंदर। तो आज के इस वीडियो के अंदर बहुत कुछ आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो को ज़रा मुकम्मल देखिएगा और बहुत सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है। और अगर आप पाकिस्तानी माशाल्लाह आजकल तो हमारे सऊदी अरबिया भी बहुत जा रहे हैं और साथ साथ कुवैत के अंदर भी बहुत सारे भाई आ रहे हैं। तो दोस्तों और प्यारे भाइयों, जिस तरह के आप सफारत खाने के सामने लाइनें लगी हुई हैं पासपोर्ट बनाने वाली जगह पर, बहुत सारे पासपोर्ट बनाने जा रहे हैं। किसी से पूछे तो कहाँ जा रहे हैं? जी मैं कुवैत जा रहा हूँ, कुवैत के लिए अप्लाई करने वाला हूँ। तो भाईजान यहाँ पर आपको काम सीखना है तो स्टील फिक्सर का काम सीख कर आएँ और यहाँ शटरिंग का काम सीख कर आएँ। सबसे अच्छा काम कौन सा है, मैं आपको यही बता रहा हूँ कि शटरिंग का काम सीख करें, जो वो कि बहुत आसान काम है, जिसमें ना तो कोई एवरेज आपको देनी पड़ती है। जिस तरीके सामने तबूक लग रहे हैं तो तबूक भाईजान आपको कहेंगे आप 300 तबूक चाहिए, आपसे 400 तबूक लगाएंगे या 500 तबूक आपसे ठेकेदार लगवाएगा। लेकिन शटरिंग के काम की कोई एवरेज नहीं होती कि आपने इतना काम करना है। और साथ साथ यहाँ पर स्टील फिक्सर के काम की भी कोई एवरेज नहीं होती कि आपने इतना स्टील फिक्सर का काम करना है, बिल्कुल भी कोई एवरेज नहीं इसकी ली जाती। अगर आप प्लस्तर का काम करते हैं तो तब भी आपसे एवरेज ली जाती है कि आपने इतने मीटर काम करना है। अगर आप टाइल का काम करते हैं तो टाइल की भी आपके पास से इतनी एवरेज ली जाएगी। आगे आप इतने वाशरूम करेंगे तो तब आपकी जान छूटेगी, इतने कमरे लगाएंगे, इतने मीटर लगाएंगे तो तब आपकी जान छूटेगी। कभी भी आप लगा कर जाएँ तो ठीक, मुश्किल नहीं है। लेकिन अगर भाईजान आप शटरिंग का और स्टील फिक्सर का काम सीख कर आते हैं तो आपको बिल्कुल भी किसी किस्म की कोई दिक्कत और परेशानी का सामना नहीं होगा। तो मैं इसीलिए कहना चाहता हूं अपने भाइयों को कि यहाँ कुवैत के अंदर आप काम सीख कर आएँ शटरिंग का और स्टील फिक्सर का। माशाल्लाह काम बहुत है, बहुत ही बढ़िया काम। यहाँ पर नीचे देखें हमारे भाई काम कर रहे हैं, यहाँ पर बांग्लादेशी भाई, ये देखें प्लस्तर का काम यहाँ पर चालू है। सामने देखें यहाँ पर ये वाली बिल्डिंग हो चुकी है और सामने वाली बिल्डिंग होने वाली है, यानी कि माशाल्लाह सामने उस तरफ का सगाला लगा हुआ है। माशाल्लाह बहुत काम है यार। आजकल तो पाकिस्तानी जैसे भी आ रहे हैं धड़ाधड़, जैसे ही एयरपोर्ट के ऊपर तो उतरते हैं वैसे ही काम पर जाना शुरू हो जाते हैं। तो गर्मियों में वैसे ही कुवैत के अंदर बहुत ज़्यादा काम होता है। जैसे जैसे सर्दी का मौसम आता है तो भाईजान सर्दी में इतना काम नहीं होता। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने सर्दी में आना है तो वो गलती ना करें, आपके लिए काफ़ी नुकसान होगा। नुकसान क्यों होगा कि आप रूम में ज़्यादा बैठे रहेंगे और आपको काम नहीं मिलेगा। ज़्यादातर हमारे भाई कुवैत के अंदर आज़ाद वीज़ा पर आते हैं, जिसको फ्री वीज़ा कहते हैं। पाकिस्तानी हो गए, इंडियन हो गए और बांग्लादेशी हो गए। ज़्यादातर पाकिस्तानी आज़ाद वीज़ा के चक्कर में रहते हैं, क्योंकि भाईजान आज़ाद वीज़ा में आप पैसे अच्छे खासे कमा लेते हैं। इसलिए आपको ये कहता हूँ कि अगर आज़ाद वीज़ा पे आना है तो आपको गर्मी में आना चाहिए, सर्दियों में बिल्कुल ना आइएगा, ताकि आप पैसे नहीं कमा पाएंगे। ये हकीकत बात है, क्योंकि सर्दियों में काम बहुत कमती होता है और गर्मियों में काम बहुत ज़्यादा होता है, जिस वजह से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। आप गर्मियों में आएँगे तो आप बिल्कुल भी रूम में नहीं बैठ सकते। आप पर जैसे ही एयरपोर्ट से उतरेंगे तो वैसे ही आप काम पर चले जाएंगे। तो आज की हमारी ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। उम्मीद करता हूँ हमारी बातें आपको ज़रूर समझ में आई होगी। बाकी कोई भी सवाल है ज़रूर वीडियो के नीचे आप कमेंट भी कर सकते हैं। चैनल पर नहीं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और काम देखते रहें कुवैत के अंदर किस तरह किया जाता है। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सकती है। ये देखिए इतने दिमाग रखने वाले हैं मसरी लोग, यहाँ पर मरबे की ज़रूरत नहीं लगाई, उन्होंने जैक लगा दी हैं दोनों तरफ। जैक का छत के नीचे भी काम लिया जा रहा है और कॉलमों को भी बंद करने का काम लिया जा रहा है। इतने समझदार, इतना दिमाग रखते हैं। चलें दोस्तों, दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि जो कुवैत में आने वाले हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है। मज़ीद भी इसी तरीके की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। अल्लाह हाफ़िज़।